ग्रे स्ट्रक्चर का एग्रीमेंट स्टार्ट करने जा रहे हैं आप लोग, तो ये गलती नहीं करनी। आप लोगों ने क्या चीज़ें जो है ऐड होती हैं हमारे ग्रे स्ट्रक्चर के एग्रीमेंट में, वो आप लोगों को बताने जा रहे हैं। ये हमारा 1 किनाल का प्रोजेक्ट है DHA में, जो कि हम बिल्ड कर रहे हैं। इसकी डिटेल्स अगर आपको बताते चलें कि हम क्या क्या शामिल करते हैं और आप लोगों ने भी क्या चीज़ें शामिल करनी होती हैं। इसमें हमारे शेड, गली, गराज, रैम्प और हमारी बाउंड्री वॉल जो है ये लिखी नहीं जाती एग्रीमेंट में ज़्यादातर, तो बाद में डिमांड होती है इस चीज़ की कि आप लोग फुलफिल करें, पेमेंट मजीद दें। तो आप लोग जो है वजीर इंसान ये चीज़ को मैनेज करके ये सारी चीज़ें इंक्लूड करता है, और इसी तरह की इंफॉर्मेशन वीडियोस भी हम अपलोड कर रहे होते हैं। तो एग्रीमेंट आप लोगों ने अच्छी तरह देख लेना होता है, सारा कुछ इंक्लूड करके क्या कॉस्ट आ रही है वो भी वीडियो अपलोडेड है, कि हम क्या चार्ज कर रहे हैं, कितनी कॉस्ट आएगी, क्या डिटेलिंग लेंगे, ये सारा कुछ जो है हम आप लोगों को डिलीवर कर रहे हैं। होपफुली ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव है रिलेटेड टू दिस, कि हम क्या डिलीवरी दे रहे हैं, क्या क्वेरीज कर रहे हैं। ये हमारा किनार का प्रोजेक्ट में गली, गराज, टैंक्स हमारे जो है, इसमें ओवरहेड वाटर टैंक होगा। अगर आप लोगों का ओवरहेड वाटर टैंक नहीं है, इसमें शेड होते हैं जो कि ड्राइंग में भी नहीं होते, तो वो चीज़ें भी जो है हमने शामिल करनी होती हैं। सर क्लाइंट के रिव्यूज़ हैं, आर्किटेक्ट सर्विसेज दे रहे हैं, क्वालिटी ऑफ वर्क हम डिलीवर कर रहे हैं, सेटिस्फाइड क्लाइंट है, आप रिव्यूज़ भी जाके देख सकते हैं। मजीद अगर हम बात करें हमारी कॉस्ट क्या आ रही है 5 मरला 10 मरला कनाल पे, वो भी आप चीज़ें जाके देख सकते हैं। हमारी प्रोफाइल पे नंबर्स हमारे दिए गए हैं, कोई क्वेरी हो या कोई क्वेश्चन आपका है तो आप लोग वो भी डायरेक्टली पूछ सकते हैं। ये चीज़ें जो है बहुत सारी हमने डिस्कस की हुई हैं ऑलरेडी, काफ़ी सारी जो है चीज़ें मर्ज की हुई हैं। तो आप लोग जो है इस चीज़ का लाजमी ख्याल कीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि इन्फॉर्मेशन आपको हर स्टेप पे देनी होती है। प्लॉट के डिमार्केशन से लेके उसके बाद लेआउट होता है, उसके बाद हमारी फाउंडेशन की खुदाई होती है। ये सारी चीज़ें हम ऐड करके आप लोगों को बता रहे होते हैं, क्या चीज़ें इंक्लूड हैं, क्या मर्ज हैं, क्या चीज़ें ऐड नहीं हैं। ये सारा कुछ आप लोगों को दिखा भी रहे होते हैं। तो होपफुली इंफॉर्मेशन थी इस वीडियो में। सब्सक्राइब मस्ट है, अगेन आपको बता रहा हूँ। और कोई क्वेश्चन या आपने कोई हमें मशवरा भी देना हो तो आप वो भी दे सकते हैं, डायरेक्टली व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।